रनिंग करते हो, सांस बहुत फूलती है, जल्दी थक जाते हो, इस वीडियो को पूरा देख लो, थोड़ी देर की ताकत और स्टेमिना बनवा दूंगा। रनिंग से पहले एक अच्छा वार्म अप बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर रनिंग से पहले आप एक अच्छा वार्म अप करोगे वो आपको इंजरी से भी बचाएगी, प्लस आपकी जो भी बॉडी मसल्स है वो सारी एक्टिव हो जाएंगी, जो कि आपकी रनिंग में हेल्प भी करेगी। अगर आप सिर्फ रनिंग करते हो ना, तो एक टाइम के आने के बाद आपकी एफिशिएंसी एक जगह पे रुक जाएगी। तो उसको इंप्रूव करने के लिए आपको ड्रिल्स बहुत जरूरी है, क्योंकि ड्रिल से आपकी मसल कोऑर्डिनेशन, आपकी स्पीड, आपकी एंड्योरेंस, आपकी परफॉर्मेंस सब कुछ बढ़ती है। अगर आप रनिंग और फिटनेस से प्यार करते हो तो इस अकाउंट को जरूर फॉलो कर लो, आगे बहुत सारी वीडियोस आने वाली है।